हेलो एवरीवन, हम दिखा रहे हैं आपको कप सिरप। ये सिरप बच्चों को दी जाने वाली एक खांसी की दवा है, जो कि खांसी होने पर बच्चों को दी जाती है। 2 साल तक के बच्चों को इसकी डोज होती है 5 ml। 5 ml से 12 साल तक की डोज होती है इसकी 10 ml। ये सिरप ड्राई कप, चेस्ट में कप जमना, इन सभी समस्याओं से बच्चों को आराम दिलाती है। 60 ml की सिरप होती है, जिसकी प्राइस 97 रुपये होती है। ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की सिरप है तथा खांसी की सबसे अच्छी सिरप है बच्चों के लिए। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर, कमेंट कर।